सलाम अलैकुम उम्मे खालिद। वालेकुम अस्सलाम। क्या हुआ? तबीब के पास लेकर जा रही हूँ। क्यों, क्या हो गया? इसके मुंह में छाले हो गए हैं। जरा मुंह दिखाओ, घबराने की कोई बात नहीं। मक्का शव्वाल सन 60 हिजरी। इस दफा मेरी बारी है। नहीं जनाब, आप अपना घोड़ा मेरे हवाले कीजिए, इस दफा मेरी बारी है। पिछले दफा तुम्हारे यजीद ने माविया के इंतकाल के बाद एक खत हाकिम मदीना वलीद इब्न उतबा के नाम लिखा और उसे हुक्म दिया कि हुसैन इब्न अली और अब्दुल्ला इब्न जुबैर को बुलाओ और उनसे मेरी खिलाफत के लिए बैत लो, और अगर उन्होंने बैत से इनकार किया तो उनके सरों को तन से जुदा करके मेरे पास शाम भेज दो। इमाम हुसैन ने हाकिम मदीना से मोहलत दी और शब को आजमे मक्का हुए। तीसरी शाबान शबे जुमा को मक्के में दाखिल होते हुए इमाम इस आय करीमा की तिलावत फरमा रहे थे। जब मूसा मरियम के शहर की जानिब आए तो फरमाया, उम्मीद है कि खुदा राह दुरुस्त की तरफ मेरी हिदायत फरमाए। मक्का के लोग और जायरीन उम्रा हर रोज मुश्ताकाना आपकी जियारत के लिए जाया करते। इब्ने जुबैर भी जो छुपते छुपाते मक्के आए थे हर दो दिन में एक बार इमाम की मुलाकात के लिए जाया करते थे ताकि निजात का कोई पहलू निकाल सकें। क्या हुआ इब्ने जुबैर? हुसैन इब्ने अली को अपना हम ख्याल कर सकें? हुसैन के रगों में खून अली दौड़ रहा है, वो हमारे हम ख्याल नहीं बन सकते। क्या थोड़ी सी भी नरमी नहीं दिखाई? नरमी? वो भी खानदान अली में। मैं कहता हूँ उम्मे सलमा के आंसू भी उनके इरादों को कमजोर ना कर सके। क्या होगा? नहीं मालूम, बस इतना मालूम है कि मक्के में नहीं रुकेंगे। उफ। इमाम ने इजाजत दे दी, हम जा सकते हैं। सुलेमान, सुलेमान इब्न अबी रज़ीन, इमाम तुम्हारे मुंतजर हैं। Thank you.
جب اہل کوفہ کو معاویہ کی موت کی خبر ہوئی تو اہل عراق کو یزید کے خلاف بغاوت پر اکسایا اور سلیمان ابن سورد خزائی کے گھر میں جمع ہوئے۔ سلیمان نے کہا کہ معاویہ مر گیا ہے اور حسین نے یزید کی بیعت سے انکار کر دیا ہے اور عازم مکہ ہوئے ہیں، آپ ان کے اور ان کے والد کے چاہنے والے ہیں، اگر مطمئن ہیں کہ ان کی نصرت کرتے ہوئے ان کے دشمنوں سے جنگ کریں گے تو ان کو خط لکھیے، اور اگر اپنی بزدلی اور تساہلی سے خائف ہیں تو انہیں فریب نہ دیں۔ لہذا کافی تعداد میں خطوط امام کی خدمت میں بھیجے گئے جس میں درخواست کی گئی کہ آپ ان کے امام اور رہبر بن جائیں اور راہ حق کی طرف ان کی ہدایت فرمائیں۔ خطوط کے انبار کو مد نظر رکھتے ہوئے امام حسین نے اپنا ایک سفیر بصرہ اور ایک سفیر کوفہ کی جانب روانہ کیا۔ سلیمان ابن ابی رزین جو امام کے چاہنے والوں میں سے تھے بصرے کے لیے آپ کی طرف سے سفیر مقرر ہوئے۔ سلام ہو امیر الحاج امیر مکہ عمر ابن سعید ابن عاص۔ آئیے۔ سلام زہاک، تمہارے بیٹے موقع شناس اور فرما بردار معلوم ہوتے ہیں۔ راست دو امیر حاج، عمر ابن سعید وارد میقات ہو رہے ہیں، ہٹو، دور ہٹ جاؤ۔ زبان خلیفہ یزید ابن معاویہ کے ساتھ، لیکن دل حسین ابن علی کے ساتھ۔ خدا کی قسم، میرا دل اور زبان دونوں خلیفہ یزید ابن معاویہ کے ساتھ ہیں۔ تم نے کہہ دیا اور میں نے یقین کر لیا؟ تو لاؤ خنجر سینہ چاک کر کے دکھا دوں تاکہ میرا دل میری زبان کی گواہی دے سکے۔ تمہارا دل تو تمہاری بیٹی تھی جو تم نے خاندان علی کے ایک جوان کے حوالے کر دی۔ زہاد، سلیمان خاندان علی میں سے نہیں ہے، اس کی ماں کنیز حسین تھی جو آزاد کر دی گئی تھی۔ آزاد کر دی گئی تھی؟ میں نے تو سنا ہے کہ آج 25 سال بعد بھی وہ خود پر فخر کرتی ہے کہ کسی زمانے میں کنیز حسین رہ چکی ہے۔ میری بیٹی اور سلیمان ایک دوسرے کے عاشق تھے امیر، عشق جو کسی مذہب کو نہیں مانتا۔ کیا بتاؤں، اگر سلیمان اسے نہ ملتا تو وہ مر جاتی۔ بابا، لگتا ہے امیر طنز کر کے خود سے ہم کو دور کرنے کے لیے آئے ہیں۔ دیکھنا پڑے گا یہ اس کی عادت ہے یا کوئی اور قصہ ہے جس سے ہم بے خبر ہیں۔ اسے بتائیں کہ آپ وہ پہلے شخص تھے جس نے مکے میں سب سے پہلے یزید کی بیعت کی۔ آ جاؤ۔ اندرون حرم میں امیر، جنگ حرام ہے۔
حلال حرام کیا ہے یہ کون طے کرے گا؟ یقیناً خداوند متعال۔ یہ محمد کے زمانے میں تھا، 60 سال پہلے۔ آج کل حلال و حرام وہ ہے جو یزید کہتا ہے۔ مجھے کہا کہ اس فوج کے ساتھ مکے جاؤ اور حسین سے بیعت لو، سمجھے زحاق؟ حسین سے؟ فرزند علی؟ اور اگر وہ بیعت نہ کریں تو؟ کہا اگر بیعت نہ کریں تو تم اس وقت حجر اسماعیل کے نزدیک انہیں قتل کر دو۔ یہ بتاؤ تمہارا داماد کہاں ہے؟ نہیں معلوم۔ معلوم ہے، جیسا کہ مجھے معلوم ہے، ہمیشہ حسین کے ساتھ ہے۔ نانا بن گئے ہو؟ ابھی نہیں، انشاءاللہ 2 ماہ بعد۔ اپنی بیٹی سے کہو اپنے بچے کے لیے دوسرا باپ تلاش کرے۔ کیا کروں امیر؟ جب بات ہاتھ سے نکلنے لگتی ہے تو کیا کروں کہتے ہو؟ تمہارا داماد مسلم کی طرح سفیر حسین ہو گیا ہے۔ نہیں جائے گا۔ نہیں جائے گا؟ لیکن میں کہتا ہوں وہ جائے گا، تاکہ اہل کوفہ کی طرح اہل بصرہ کو بھی خلیفہ کے خلاف بغاوت پر اکسائے۔ امیر، اہل کوفہ طرفدار یمن اور بصرہ ہیں، یمنیوں اور مصریوں کی ہمیشہ سے چپقلش رہی ہے۔ امیر، آگ اور پانی کا کوئی ملاپ نہیں ہوتا۔ لیکن پیغام حسین نہ یمانی ہے اور نہ ہی عدنانی، صرف اتنا کہتے ہیں میں فرزند پیغمبر ہوں، تم نے نہیں سنا؟ وہ چاہتے ہیں کہ تمام اہل عراق کو شام کی بغاوت پر اکسائیں۔ یہ جنگ نہ ہی قبائل کی جنگ ہے اور نہ ہی خاندان علی کی، خاندان ابو سفیان کے ساتھ، بلکہ یہ دین کی جنگ ہے سیاست کے ساتھ۔ اپنے داماد کو جانے سے روکو، ورنہ تمہاری بیٹی مکہ اور بصرہ کے درمیان خون کے آنسو روئے گی۔ میں اپنے باپ سعید عاص کا بیٹا نہیں، اگر حسین سے بیعت لیے بغیر انہیں مکے سے نکل جانے دوں۔ سلیمان سے کہو عمر ابن سعید مکہ نہیں آیا ہے، سنا تم نے؟ مگر تمہارے امام کو قتل کرنے کے لیے۔ قبیلہ بنی رزین۔ تم ہی میری آنکھوں کی ٹھنڈک، تم ہی میری چمن۔
ये रही तुम्हारी रजाई मेरी जान, ये तुम्हारे बाबा ने तुम्हारे लिए खरीदा है, अच्छा है ना? ये मैंने खुद तुम्हारे लिए सिया है। यासिर, ध्यान रखो रेवड़ बिखर ना जाए। चुप जाओ। तन्हा शख्स क्या कर सकता है, सब खेमे में चले जाए। चलो चले। साथ चलना होगा। हम तुम्हें कोई तकलीफ देना नहीं चाहते। सुलेमान से कहो अगर अपनी बीवी चाहता है तो आए और आकर उसके भाइयों से ले जाए।
क्या हुआ यासिर? सलमा। ला इलाहा इल्लल्लाह, ये क्या हुआ? माँ, सलमा कहाँ है? बेटा, मैं उन्हें नहीं रोक सकी, वो सलमा को ले गए। ले गए? कहाँ ले गए? कौन ले गए? उसके भाई। आखिर कहाँ? उसे जबरदस्ती ले गए, कहने लगे सुलेमान अगर अपनी बीवी चाहता है तो आए और आकर हमसे ले जाए, आखिर क्या होगा? यकीनन वो लोग चाहते हैं कि बसरा ना जाऊं। बसरा? माँ, इमाम ने फरमाया है कि मैं उनका पैगाम अहले बसरा को पहुंचाऊं। फरजंद अकील भी आज में कूफा है। यानी इमाम ने तुम्हें अपना अमीन बनाया है? मेरे बेटे, ओ खुदाया, तेरा शुक्र है। मैं अपनी बीवी को बनी उमैया के हामियों के दरमियान तन्हा नहीं छोड़ सकता। सुलेमान, वो अपने ही कबीले के दरमियान है। माँ, वो उसे जबरदस्ती ले गए हैं। तीर की तेजी से तेज तर मैं उनके सरों पे पहुंच जाऊंगा। वो फरार हो जाएंगे और तुम दोनों कामों से रह जाओगे। सबसे नामर्दी की तवक्को थी सिवाय अपनों के। मैंने अपने रास्ते को तूल दिया इसलिए कि अलविदा कहे बिना ना जाऊं। शुक्रिया अबू यासिर। खुदा हाफिज। बगैर ज्यादा राह जाना मुनासिब नहीं। मैं जब आ रहा था तो इमाम ने फरमाया अपनी माँ कशफा को मेरे सलाम कहना और कहना तुम्हारे गुलदस्ते की खुशबू अब तक मेरे मशाम में बसी हुई है। मैं पूछ न सका कैसा गुलदस्ता। जब मैं अपने मौला की कनीज थी, मैंने एक गुलदस्ता बनाकर उन्हें पेश किया। उन्होंने फूलों को सूंघा और फरमाया, तुमने मुझे बहिश्त की खुशबू सूंघा दी, आज से तुम आजाद हो। खुदा हाफिज माँ। قبیلہ بنی خائف۔
तुम ख्याल रखना, मेरे घोड़े की भी जीन उतार देना ताकि थोड़ा आराम कर ले। तुमने बेटों को किसके पीछे भेजा था? ताहिर, ताहिर, सलमा कहाँ है? इत्मीनान रखो। यानी ये सही है कि तुम उसको ले आए हो? वो इस वक्त अपने ही कबीले में है, क्यों इस कदर बेताब हो? मैंने कहा सलमा कहाँ है? वहाँ। रास्ते से हटो। मैं आज ही तुम्हें वापस भेज देती हूँ। पापा, ये यहीं रहेगी, वापस नहीं जाएगी, ना आज नहीं फिर कभी। तुम किस तरह बीवी को उसके शौहर से जुदा कर सकते हो? सलमा मेरी बेटी है, इसे मेरे पास रहना होगा। सलमा सुलेमान की बीवी है। तलाक ले लेगी। आखिर हुआ क्या है? अगर सुलेमान इसे लेने आ गया तो ठीक, बसरो चश्म। और अगर नहीं आया तो भी ठीक, वो हमारे लिए मर गया, हम उसके लिए। सलमा नहीं रुकेगी। मैं उसकी टांगे तोड़ दूंगा। बाबा, हमें मक्का छोड़कर मदीने चले जाना चाहिए। इन लोगों के जाहिर पर मत जाओ, इनका बस चले तो बैतुल्लाह में खून हुसैन बहाने से दरियाग नहीं करेंगे, और कोई उफ तक न करेगा। अहले मक्का मुट्ठी भर गोशा नशीन है और अहले मदीना इब्नुल वक्त नुक्ता ची। अगर इनमें कोई जमात होती तो हुसैन मजबूर न होते कि शहर शहर फिरें और अहले बसरा और कूफा को खतूत लिखें। कुछ भी हो, वो फर्जंद रसूल खुदा हैं। रब काबा की कसम, अगर मोहम्मद दोबारा जिंदा हो जाएं तो ये लोग उन पर भी तलवारें खींचकर लड़ने के लिए आ जाएंगे कि यजीद की बयत करो। इस वक्त दीन मुर्दा हो चुका है बेटा। ये दुरुस्त है कि वो बनी हाशिम से वाबस्ता है, सो हमें शाम चले जाना चाहिए कि वो बनी उमैया से मुतालिक है। अपनी बहन का ख्याल रखना, हिरनी की मानिंद है। तुम्हें उसे भूख प्यासे मारना तो नहीं है ना?
खुदा तुम्हें अपनी अमान में रखे मेरी बच्ची। ओ खुदा, अरे कोई है? सलमा भाग निकली, चलो जल्दी करो, ज्यादा दूर नहीं गई होगी, हम उसका पीछा करेंगे। ये अपने दामाद को रोक ना सका, हम इसका पीछा करेंगे। चलो जल्दी चलो। काबिल हो कि तुम्हारे हाथ पैर बांध दिए जाएं। ना फरमान लड़की, छोड़ो मुझे, छोड़ो मुझे। चुप हो जा। सलेमान, कहो, सलेमान। चुप हो जाओ। खूब राहत, तुम्हारी हिकमत अमली कारगर साबित हुई। नादान आदमी, बिलाखिर बीवी और बच्चे की मोहब्बत इश्क़े हुसैन पर गालिब आ गई। मैं सुलेमान के बच्चे की माँ बनने वाली हूँ बाबा। मुझे मालूम है कि उसका बच्चा भी उसी की तरह दीवाना होगा, मगर ये कि मैं उसकी तरबियत करूँ। ताहिर की तरह या अपने दूसरे बेटों की तरह? सुना सुना आपने? भाई, अगर ये मेरी बहन न होती तो। तुम्हें मालूम है आज हमारे खानदान पर यह आफत तुम्हारे शौहर ही की वजह से नाजिल हुई है। मैंने तुम्हें उस शख्स को इसलिए दिया था कि बनी उमैया का खैर ख्वा और बनी हाशिम से मंसूब रहूं, लेकिन उसने तो मुझे दोनों के मध्य मुकाबिल नाकड़ा किया। लेकिन ये मुनाफ़क़त है बाबा। यही दानाई है नाक़िसुल अक़्ल। यज़ीद खलीफा दुनिया है और हुसैन सरदार अहले जन्नत। अक़्ल का तकाज़ा यह है कि दोनों को खुश रखे। अगर ये मुनाफिकत है तो आए बनी खायब, आए अरब वजम, जान लो कि मैं तमाम मुनाफिकों में से मुनाफिक तरीन हूँ। बाबा, मैंने सुना है कि शाम लकोदक सहरा नहीं वसी सब्जा जार है। वहां के लोग ना ही सहरा की रेत से आशना है, ना ही खारदार झाड़ियों से। सुलेमान के आने तक हमें यही रुकना चाहिए। अगर वो आया तो मैं खुद उसे बसरा भेजूंगी। अगर तुम ना मौलूद होते तो तुम्हें जिंदा दरगोर कर देता। तुम्हें गुस्से ने अंधा कर दिया जहाक, आखिर तुम कर क्या रहे हो? इतना मारूंगा कि इसकी चीखें सुलेमान तक जा पहुँचे। सुलेमान, यह मत आना। वापस चली जाओ, वापस चली जाओ। Thank you.
चलो तेज चलो। वो बसरा की तरफ जा रहा है। हमें चकमा दे रहा है। मैं जानता था मोहब्बत अली का खासा यही है कि उन्हें उनके इमामों की तरफ पलटा देती है। हमें उसे गुमराह कर देना चाहिए। तुम दोनों उस तरफ जाओ और तुम लोग मेरे साथ आओ। तुम क्या चाहते हो? अपनी जान से ज्यादा अहम तुम्हारे पास क्या चीज है? कोई जान से ज्यादा अहम कोई चीज तुम्हारे पास थी? भागो, कोई माहिर तीरंदाज मालूम होता है। तुम कौन हो? हुसैन का फिदाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। इमाम ने फरमाया कि मैं तुम्हें उमर इब्ने सईद की चालबाजियों से आगाह करूं। ये उनमें से पहला था। तुम अपने रास्ते को कबीला बनी जोफी की तरफ मोड़ लो और उनमें से किसी को बतौर रहनुमा अपने साथ ले लो। तो तुम मक्का वापस लौट जाओगे? हाँ, हरचंद के मक्के और बसरे की राहें अलग अलग हैं, लेकिन हकीकतन हम दोनों का मकसद एक है। अच्छा, खुदा हाफिज। खुदा हाफिज।